देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इसमें आज हम अपाची RTR 160 bs6 मॉडल का हम लोग एग्जॉस्ट साउंड चेक करने वाले हैं। इसमें देखेंगे कि कुछ क्या साउंड चेंज हुआ है। और इसका मेरे पास डुअल डिस्क है, डुअल डिस्क अपाची है मेरे पास, रेड डिप में है, देख लीजिए अच्छे से डुअल डिस्क। और इसके बाद मैं इसका एग्जॉस्ट साउंड अब दिखाने वाला हूँ।